देखिए, उबासी हम सभी को आती है, मगर अगर आपको बार-बार उबासी जो है वो आ रही है, काम में मन नहीं लग रहा, ख़ासकर अगर आप कोई भी धार्मिक काम जो है वो कर रहे हैं, कोई भी धार्मिक पाठ जो है वो पढ़ रहे हैं और उस समय अगर आपको उबासी आ रही है, तो इसका एक ही मतलब है, वो है ये कि आपको नज़र लग गई है। ऐसे में आपको करना क्या है? आपको करना ये है कि तुरंत नज़र जो है उसे उतार लीजिए। सबसे आसान तरीका है कि नमक जो है ना, उसको अपने ऊपर से 7 बार घुमाइए और उसके बाद इस मुट्ठी भर नमक को साथ ही किसी सिंक में जाकर और इसे बहा दीजिए। जी, पानी से जब ये बह जाएगा तो उसके साथ ही साथ आपकी जो नज़र है वो भी उतर जाएगी।